अस्सलाम वालेकुम। ये जो आपके सामने पीसीबी रखी हुई है, इसमें ये जो पीसीबी है F9 के एरर में है। ये इसमें F9 एरर कौन सी वजह से आता है ये मैं आपको बताता हूँ। और ये पीसीबी पैरेलल वेव्स कैनवर्ट काफ़ी ज़्यादा ब्रांड इस्तेमाल करते हैं, हर कंपनी में ये इस्तेमाल आम होने वाली पीसीबी है, पाकिस्तान में बरूने मुल्कों में भी। तो इसमें इनडोर में ये पीसीबी लगाई जाती है। इनडोर की ये वाली पड़ी है पीसीबी आपके सामने, आउटडोर में ये वाली पीसीबी है। F9 बेसिकल F9 जो एरर है, ये एरर जो है ये ई प्रोम ये लगा होता है, ई प्रोम का एरर होता है। ई प्रोम जो होता है ये इसका जो एक सिस्टम, ये समझ लें कि इसमें पूरी फीडिंग होती है, इसमें ये कौन सा काम करना है, कैसे करना है, पूरा निज़ाम इसमें होता है। जब ई प्रोम का डाटा करप्ट हो जाता है या शॉर्ट हो जाता है या ई प्रोम से कनेक्शन इसका राब्ता आपस में ख़त्म हो जाता है, तो ये जो है माइक्रो प्रोसेसर है, ये इसको जो बाइनरी कोड देता है इनडोर को, वो बताता है कि यहाँ पे इसका इनडोर आउटडोर में जो ई प्रोम है वो डिस्कनेक्ट हो गया है। तो अब इसको चेकिंग कैसे करनी है, इसको रिपेयर कैसे करना है, इसको कैसे देखना है, उसके लिए आपको मुकम्मल डिटेल वीडियो के लिए आपको इसकी काम देखने के लिए हम किस तरह करते हैं, तो हमारे चैनल बाबर HVACR या बाबर इलेक्ट्रॉनिक्स पे आपको जाना पड़ेगा। उस पर आप विजिट करें और ये F9 का एरर सर्च करें तो आपको मुकम्मल डिटेल वीडियो, इसका कैसे डाटा करना है, इसको किस तरह करना है, इसका प्रोग्रामिंग किस तरह करनी है, एक एक चीज़ हम आपको बड़ी तफसील से वहाँ पे बताते हैं। और अगर आप ये चाहते हैं कि आप खुद ये काम सीख लें, काम खुद कर लें, तो उसका ये तरीकाकार है कि ये मेरे पास मेरा नंबर आपके सामने है, तो इस पर आपने कॉल करनी है। कॉल करके मेरा फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स है जो आप ले सकते हैं, तो आप ले लें कोर्स, फ़ोन करें, मैं कोर्स तो आपको सेंड कर दूंगा। तो उसका ये है कि आप देखेंगे, पूरी क्लास है उसमें, पूरी क्लास की ऑनलाइन की वीडियो रिकॉर्डिंग है, तो आप देखें, इंशाल्लाह ये काम कर जाएंगे। शुक्रिया जी वीडियो देखने का। तो इसके साथ ही जी खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको पता है कि बाबर इलेक्ट्रॉनिक्स से मैं बात कर रहा हूँ और अरसा दराज से मैं पीसीबी के काम से हम रिलेटेड हैं। और ये देख लें कि ये जो हम आज का दौर आ गया है, हर मैकेनिक भाई हमारा जो फ्रिज एसी के काम से रिलेटेड है, काम कर रहा है HVACR का, वो उसमें मसला ये अब आ गया उनको कि जब को किसी एसी में कोई एरर आ गया, कोई फ्रिज में आ गया, कोई मसला मसाइल हुआ, तो उनको मेन चीज़ है निकाल के पीसीबी किसी के पास लेके जानी पड़ती है। उससे वो टाइम का ज़्या होता है और पैसों का भी, वक्त भी, कस्टमर भी खराब होता है। तो मैंने ये सिलसिला शुरू किया है, जो हमारी ऑनलाइन क्लासेस है, हम उसकी रिकॉर्डिंग वगैरह जो पूरा काम है जो फ्री ऑफ कॉस्ट हम दे रहे हैं आपको, उसकी कोई फीस नहीं है, किसी तरह का किसी से कोई चार्ज नहीं है, तो वो आप ले सकते हैं। हमें इसका बेनिफिट आपको ये है कि एक तो ये है कि हम जो काम करते हैं, जो काम सिखाते हैं, हमारे पास पूरा पार्ट्स हर चीज मौजूद होती है। और जो इसकी ऑनलाइन क्लास के लिए ये जरूरी रिक्वायरमेंट होती है जो चीजों की, ये डायग्राम वगैरह होते हैं, ये प्रिंटर पे हम जो है स्टूडेंट को ये देख सकते हैं, ये चीजें हम निकाल के ये वाली चीजें जो है ये प्रोवाइड करते हैं, देख ले हर चीज होती है। इसका मेन चीज ये फायदा होता है इसका कि हमारे यहाँ हर कुछ पूरा होता है, लेकिन हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, कोई इसकी फीस नहीं रखी, कोई कुछ नहीं रखा। तो ये सारा मुकम्मल पार्ट्स हर चीज हमारे पास अवेलेबल है, इसलिए काम की अच्छी, काम का अच्छी तरह काम होता है यहाँ हमारी वर्कशॉप पे। तो मेन चीज ये है कि अगर ये आप कोर्स ले लेंगे, है फ्री कोर्स है, कोई इसकी फीस नहीं है, कोई हमें इसका कोई मफाद, कोई फायदा नहीं है। इसका आपको फायदा ये है कि अगर आप ये कोर्स हमसे ले लेते हैं, और लेने का तरीका ये है कि आपने हमें इस नंबर पे फोन करना है, इस पे फोन करना है, इस पे व्हाट्सएप पे कोई मैसेज, कोई फोन, कोई कॉल नहीं, व्हाट्सएप का कोई यूज नहीं, इस पे कॉल करें, कॉल करके हमसे ये कोर्स ले लें। और अगली जो सिलसिला है कि हम इसमें जो आपको मेन चीज है, जो हमारा इसमें सबसे अच्छी चीज है कि हम इस कैमरे, जो ये देख लें, ये कैमरे हमारे पास जो पड़े हैं, ये कैमरे बहुत ही ये लेटेस्ट कैमरे होते हैं। इन पे हम जो है एडवांस इसमें टेक्नोलॉजी है इन कैमरों में, इससे हम रिकॉर्डिंग आपको करके देते हैं। इसका फायदा ये होता है कि ब्लर नहीं होता, कोई चीज ये है कि हर चीज आपको कंफर्म, हर चीज डायग्राम अच्छे तरीके से नजर आता है। और इसका ये फायदा है क्योंकि ये इस तरह ये नहीं होता कि मोबाइलों पे आप बनाएं वीडियो, मोबाइल पे बना गए ब्लर हो जाए या वो समझ ना, उसका क्या फायदा उसका। इसलिए हमारी क्वालिटी बेहतर है, आप लें, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई फीस नहीं। फिर भी ना समझ आए, कोई मसला हो तो हमें फोन पे आप राब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया जी, खुदा हाफिज।